कहवा गइल लरी कैया। ये जो मुस्लिम से जो शादी की दोस्तों, ये जो खान से हिंदू होके गाय घूस खाए वाली और राधा राज की अभी गई है अथी करने के लिए, सब व्यूज के लिए है दोस्तों। यही नाटक की प्रीति की यहाँ, फिर नाटक की अभी राधा के यहाँ जाके, राधा तो एक नंबर कहिए छाटल। और ये जो खान जो है, इसकी बीबी जो क्या नाम है पता नहीं, इसका नाम मैं भूल गया दोस्त, एक नंबर का छाटल छीना। आप लोग को कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं गलत बोल रही हूँ सही बोल रही हूँ, सब के सब व्यूज़ के लिए, ठीक है दोस्तों। ये लोग के चक्कर में आप लोग मत पड़िएगा। मेरा भी इसी का घर के जस्ट बाजू में घर है, और ये सब नटंकी बाज है, कोई पति इसका लेउक नहीं भागा है, और सब व्यूज़ की बात कर रहे हैं, व्यूज़ की खेला कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। आप लोग वीडियो को बहुत शेयर करिएगा।